हे गाइस, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। क्या आप भी बार बार हो रही सूखी खांसी से परेशान हैं? ऐसे में आपने बहुत सारे सिरप का इस्तेमाल किया होगा मगर फिर भी आपको आराम नहीं मिल रहा है। अगर हाँ, तो आप ऐसे में यूज कर सकते हैं टोरक्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाने वाला टोरडेक्स सिरप। गाइस, ये जो टोरडेक्स सिरप है इसके अंदर आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड के साथ में फिनालेरेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड के साथ में क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट देखने को मिल जाता है। गाइस, इस सिरप का इस्तेमाल आप अपने छाती में जमे हुए बलगम को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपके सीने में कफ जम जाता है जिसकी वजह से आपका गला ठीक से साफ नहीं हो पाता और बार बार आपको खांसी की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ऐसे केसेस में ये सिरप